अगली खबर में हम आपको बताएंगे कि राज्य पक्षी मृत गोडाउन के फिर पंख मिले हैं। जैसलमेर जिले के वन्य जीव बाहुल्य क्षेत्र में लाठी के खेतोलई गांव के पास सैकड़ों की तादाद में पंख मिलने की सूचना से सनसनी फैल गई। वन्य जीव प्रेमियों की ओर से गोडाउन के पंख होने का दावा किया जा रहा है। सूचना पर वन विभाग की टीम भी मौके पर पहुंची और जांच शुरू की है। गौरतलब है कि राज्य पक्षी गोडाउन की संख्या निरंतर घटती जा रही है। ऐसे में जंगल में गोडाउन के पंख मिलना अथवा गोडाउन पक्षी की मौत हो जाना वन विभाग व वन्य जीव प्रेमियों के लिए चिंता का विषय है। खेतोलई गांव के पास शनिवार सुबह अखिल भारतीय जीव रक्षा विश्नोई सभा के तहसील संयोजक राधेश्याम पेमानी सहित वन्य जीव प्रेमी गश्त कर रहे थे। इस दौरान उन्हें खेतोलई गांव के पास हाई टेंशन विद्युत के नीचे सैकड़ों की तादाद में पक्षी के पंख होने की सूचना मिली। उन्होंने मौके पर पहुंचकर पंखों को एकत्रित किया और वन विभाग को सूचित किया। क्षेत्रीय वन विभाग अधिकारी व वन कर्मियों के मौके पर पहुंचने पर उन्होंने पंख को देखा और जांच शुरू की। धोलिया खेतोलई लाठी व पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज के आसपास क्षेत्र में राष्ट्रीय पक्षी गोडाउन का डेरा है। वे रात्रि में जब उड़ान भरते हैं तो खेतोलई धोलिया के पास हाई टेंशन लाइनों से टकरा जाने से उनकी मौत हो जाती है। पूर्व में भी गोडाउन की करंट से मौत हो चुकी है। ऐसे में गोडाउन की सुरक्षा कर पाना ऊंट के मुंह में जीरे के समान ही साबित हो रहा है। ताज़ा न्यूज अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें।